दोस्तों नमस्कार। हमारे पास आइए देखिए दोस्तों, मीटर में प्रॉब्लम है दोस्तों। बहुत तेज़ी से आवाज़ आ रहा है। आप इस वीडियो में इस मीटर की आवाज़ सुन सकते हैं दोस्तों। देखिए कितना तेज़ी से आवाज़ आ रहा है। देखिए दोस्तों, अब इसे हम खोलेंगे। दोस्तों इसका हेडलाइट खोल रखा हूँ मैं। अब मीटर को निकालेंगे दोस्तों बाहर। देखिए दोस्तों, मीटर यही है, इसे हम बाहर निकालेंगे। आप इस वीडियो में देखते रहिए दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसमें स्क्रू पेच है। सारे स्क्रू पेच खोलने के बाद इस 8 नंबर बोल्ट लगा है दोस्तों। इस बोल्ट को भी खोलेंगे हम। और मीटर दोस्तों यही है, मीटर मशीन दोस्तों बाहर भी निकाल रहा हूँ, आपको दिखाऊंगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, मीटर मशीन यही है, इसमें ही दिक्कत है दोस्तों। अभी कैसे साफ़ करना है आप इस वीडियो में देख सकते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, थोड़ा सा हम पेट्रोल लेंगे। पेट्रोल लेने के बाद जो इसका इनर है, जो तार लगा है दोस्तों, बहुत लोग तार भी बोलते हैं, इनर भी बोलते हैं। इसमें थोड़ा थोड़ा करके हम पेट्रोल डालेंगे दोस्तों। पेट्रोल क्या होता है, पतला होता है। इससे जो है इसका अंदर जो जंग लगा हुआ है या मुर्चा जिसे बोलते हैं दोस्तों, ये निकल जाएगा दोस्तों, साफ़ हो जाएगा। जिसमें से हम इसमें मोबिल डालेंगे। मोबिल डालने के बाद दोस्तों फिर वही प्रोसेस करेंगे, जैसे सब साफ़ कर रहे थे उसे, वैसे इसे भी करेंगे दोस्तों। ठीक है। देखिए दोस्तों, अब ये अंदर तक मोबिल जब जाएगा तो इसकी आवाज़ बंद हो जाएगा दोस्तों। देखिए थोड़ा इस पर दोस्तों डाल देंगे जो इस पे प्लास्टिक वाला गियर है, क्योंकि ये भी फ्री हो जाएगा दोस्तों। तो गाड़ी में चलाते समय आवाज़ भी नहीं आएगी दोस्तों, जैसे पहले आवाज़ आ रहा था। आप इस वीडियो में सुने होंगे दोस्तों आवाज़। सबसे पहले आपको उसी आवाज़ को सुनाया दोस्तों। देखिए दोस्तों, अब इस वीडियो में अब इसमें आवाज़ बंद हो गया दोस्तों। अब इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है दोस्तों। हमारी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए दोस्तों। धन्यवाद।